एक ब्लूटूथ है मेरे पास और ये इस ब्लूटूथ में प्रॉब्लम ये आ रहा है कि ये देखिए ब्लूटूथ ये ऑन हो रहा है, ये देखिए ऑन हो रहा है दोस्तों, लेकिन कोई साउंड नहीं आ रहा। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे मेमोरी कार्ड भी लगा हुआ, लाइट भी जल रहा, तो कोई भी साउंड नहीं आ रहा। तो इस चीज को हम आज करेंगे ठीक है दोस्तों। तो इसका स्पीकर का प्रॉब्लम है या तो फिर ये आईसी की प्रॉब्लम है, वो चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे इसको ठीक करते हैं। और मैं आप लोगों को चार्जिंग में भी लगा के दिखाता हूँ। ब्लूटूथ स्पीकर ये जो है चार्ज भी हो रहा है, बट सिर्फ और सिर्फ साउंड नहीं आ रहा। ये देखिए रेड लाइट जल रहा है, ये देखिए। ठीक है, तो चलिए पहले इसको खोल लेते हैं और सुपर इजी ट्रिक मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किसी भी ब्लूटूथ स्पीकर को अगर आपका साउंड नहीं आता है तो आपको क्या क्या चीजें चेक करनी है और किस तरह से बिल्कुल आसान तरीके से उसको रिपेयर करना है। चालू हो रहा है, इसका मतलब ये है दोस्तों कि इसका जो है बैटरी जो है ओके है, चार्जिंग जैक भी ओके है। ठीक है, तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, इसमें ज़्यादा कुछ होता नहीं है। तो सबसे पहले जो चीज़ है दोस्तों, आपको क्या करना है कि इसका जो देखिए आपको ये देख लेना है कि बैटरी का ये वाला वायर रेड वाला जो होता है वो हमेशा बैटरी का होता है, और उसका वायर से भी आपको समझ में आ जाएगा वो वायर जो है मोटा होता है। ठीक है, तो सबसे पहले चीज़ है दोस्तों कि आपको क्या करना है कि रिकॉर्ड में निकाल देता हूँ। और इस कंडीशन में आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको ये देख लेना है कि जो साउंड नहीं आ रहा तो मेरा जो है स्पीकर मेरा ओके है कि नहीं है। तो बजर रेंज पे हम डाल के चेक कर लेंगे। तो दोस्तों ये देखिए स्पीकर मेरा बीप का साउंड आ रहा है, इसका मतलब ये है कि स्पीकर का मेरा कॉइल ओके है। ठीक है, स्पीकर मेरा ओके है। तो अभी जो भी दिक्कत होगा इस आईसी से होगा, क्योंकि ये सिंगल स्पीकर का फोन नहीं, सिंगल स्पीकर का ब्लूटूथ है, तो इसके में एक ही आईसी लगा होगा, ऑडियो आईसी ये वाला होता है। तो हम इस आईसी को आप ठीक है दोस्तों, इस आईसी को आपको सिर्फ हीट करना है। ठीक है, उतार के लगा देना है तो ये आईसी काम करने लगेगा। ज्यादातर केसों में मतलब 60% केसों में आपको ऐसा होता है कि उतार के सिर्फ आप लगा देते हैं, हीट कर देते हैं तो ये ठीक हो जाता है। और उसके बाद भी अगर ठीक नहीं होता दोस्तों तो आपको क्या करना होगा, इस आईसी को चेंज करना होगा। 4 लेग का आईसी है, आपको ढूंढ करके दूसरे बोर्ड से लगाना होगा। अभी हम देखते हैं कि ये काम मेरा कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो हम बैटरी को लगा के देख लेते हैं। ठीक है, तो इसको भी लगा लेते हैं ताकि समझ में आ जाए। तो हम ऑन करके देखते हैं कि ये मेरा ऑन करके देखते हैं कि मेरा ये जो है ठीक हुआ है या नहीं हुआ। Welcome to Galaxy Power. The speaker is ready to connect. ठीक है दोस्तों, Play by TF Card. तो बिल्कुल ओके हो गया दोस्तों। तो यही था इस वीडियो में। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।